गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज आपका हमारे जीके ज्ञान मंच में यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं डॉक्टर हर्षवर्धन बागड़ी आज आपको जॉइंट्स पेन अर्थराइटिस के बारे में डिटेल जानकारी दूंगा। संक्षिप्त डिटेल्स परिभाषा डेफिनेशन। जॉइंट पेन यानी जोड़ों में दर्द। पेन एक कॉमन प्रॉब्लम है जो किसी भी उम्र एज के लोगों में आम प्रॉब्लम हो सकते हैं। इसके कॉज, इंडिकेशन, पैथोलॉजीज, कॉम्प्लिकेशन और ट्रीटमेंट होते हैं। सबसे पहले कॉज देखेंगे। कॉज मतलब कारण कि जॉइंट पेन अर्थराइटिस क्यों होता है। इसके कारण अर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड अर्थराइटिस सबसे कॉमन कॉज है। जॉइंट की कार्टिलेज डैमेज या इम्यून सिस्टम का अटैक होना, हमारे रोग प्रतिकार शक्ति का कम होना, जिसके कारण कुछ कीटाणु या कुछ बैक्टीरियाज हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं जो अर्थराइटिस या जॉइंट पेन का कारण बनते हैं। दूसरा होता है इंजरी। इंजरी यानी चोट। कोई एक्सीडेंटली फ्रैक्चर होना, स्प्रेन होना, लिगामेंट का डैमेज हो जाना, ये कारण होता है अर्थराइटिस का। इंजरी कोई एक्सीडेंटल हो जाना, इन्फेक्शन, संक्रमण होना, बॉडी में कहीं भी किसी भी तरह से शरीर में संक्रमण, इन्फेक्शन का प्रवेश करना। सेप्टिक अर्थराइटिस, वायरल इन्फेक्शन, ये प्रमुख कारण और कॉज होते हैं। चौथा गाउट। गाउट यानी यूरिक एसिड क्रिस्टल डिपॉजिट होना जॉइंट में। यूरिक एसिड का बढ़ जाना जॉइंट्स में, ये बीमारी होती है गाउट, जो कि अर्थराइटिस या जॉइंट पेन कहा जाता है। पाँचवें नंबर पे बर्साइटिस, जॉइंट पैडेड सैक की इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन, जैसे जॉइंट के आसपास रेडनेस हो जाना, लाल पड़ना, नीले चट्टे आ जाना या ब्लूइश तरीके की स्किन हो जाना जॉइंट्स के पास, ये होता है बर्साइटिस। टेंडिनिटिस, टेंडॉन्स या लिगामेंट, मतलब टेंडॉन्स या लिगामेंट जो हमारे हड्डियों के मांसपेशियों की सूजन या जलन होना, जो मांसपेशियां को हड्डियों से जोड़कर रखती है, उसे कहते हैं टेंडॉन्स। अदर प्रॉब्लम, बोन का कैंसर होना, ऑटो इम्यून डिजीज़ का या रोग प्रतिकार शक्ति का कम होना, ओवर यूजेस पेन किलर, अत्यधिक मात्रा में दर्द की गोलियां खाना, पेन किलर खाना, जैसे कि निमिसलेट आज आम बात हो गई है। निमिसलेट्स का घरेलू उपयोग बहुत ज़्यादा होने लगा है। इसी कारण से पेन किलर ओवर यूज़ हो जाता है बॉडी में, मेडिसिन। उसके बाद डिप्रेशन, तनाव होना, टेंशन का कारण होना, ये भी सारे कारण होते हैं जॉइंट पेन अर्थराइटिस के लिए। जॉइंट पेन अर्थराइटिस जीके ज्ञान मंच यूट्यूब चैनल डॉक्टर हर्षवर्धन बागड़ी। पैथोलॉजी, रोग विज्ञान।